जय माता दी। गुड मॉर्निंग एवरीवन। और टाइम हो गया है सुबह के 6:55 और आज है थर्सडे और मिस्टर भंडारी का भी फास्ट है और बच्चों के लिए मैंने परांठे टिफिन में पैक करके दे दिए। बस आज मैं सोच रही हूँ कि मैं मॉर्निंग वॉक कर लेती हूँ, तो चलिए चलते हैं साथ में। पहले रेडी हो जाती हूँ फिर चलेंगे साथ में वॉक पे। पता है पहले ना मुझे लगता था कि येलो कलर मेरे पे ना सूट नहीं करता है, मतलब मुझे लगता था कि फेस डल लग रहा है, तो मैं येलो ना कभी लेती नहीं थी, लेकिन इस बार मेरे को येलो अच्छा लग रहा है, तो अब मैं ना सोच रही हूँ कि मैं एक येलो सूट ले लूँ। और तो आप लोग बताना येलो सूट लूँ कि ना लूँ, उस हिसाब से फिर हम लोग करेंगे मिंत्रा से ऑर्डर और उसके बाद आपके साथ करेंगे अनबॉक्सिंग। अभी मौसम बदल गया ना, बहुत सारे फ्लावर्स खिल गए हैं, बहुत सारे। ये थोड़ा मतलब चलने में ना मूवी कह रही हूँ, चलने में ना वीडियो हिल रही है, लेकिन बहुत सुंदर फूल आ गए हैं और बहुत प्यारा लग रहा है अपना ये रोज। तो जी मैंने वॉक शुरू कर दी है और जय हो सूर्यदेव। और कान में पहनना भूल गई, आई थिंक ग्रे भी सूट ही करता है मुझ पे। तो चलिए पहले कर लेती हूँ वॉक और उसके बाद मिलती हूँ आपसे। और ये देखो जी, इस पे भी कितने सारे फ्लावर्स आ गए हैं। इसका उड़की तो जी बुद्धा जी के दर्शन आप कर लो। तो वॉक मेरी पूरी हो गई है, पूरे स्टेप्स मेरे कंप्लीट हो गए हैं। बस मैं थोड़ी देर यहीं पे बैठ गई कि चलो थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। पसीना है लेकिन कम है क्योंकि ठंडी हवा भी चल रही है ना साथ में। तो चलिए चलते हैं घर पे, उसके बाद पहले करेंगे चाय, पहले हम फ्रेश होंगे उसके बाद करेंगे चाय नाश्ता। गुड मॉर्निंग एवरीवन। टाइम हो चुका है सुबह के 11:05 और काम मेरा सारा हो चुका है। आज है थर्सडे और थर्सडे को मिस्टर भंडारी का होता है फास्ट, तो मेरा ज्यादा काम नहीं था और घर की पूरी साफ सफाई मैंने कर ली है। और आज मैं जा रही हूँ अपनी मामी सास के घर उनको करवा चौथ का देने के लिए, तो चलिए चलते हैं साथ में। बस मैं गेट के बाहर से ही ऑटो ले लूंगी क्योंकि अभी घर पे कोई था ही नहीं, तो फिर मैं ही अकेली जा रही हूँ। तो जी ये है मामा जी की सोसाइटी। हमारी सोसाइटी से हार्डली 3 to 4 किलोमीटर्स होगा और यहाँ पे भी ग्रीनरी बहुत है। ये फ्लावर्स ना, ये देखो, ये सभी सारी सोसाइटी हो जा। और ये इनका वेदर है, आई थिंक ये इनका ना वेदर ही है इस वक्त का। पीछे दिख रहे हैं ना सारे फ्लावर्स। चलो मैं उनसे मिल लेती हूँ और फिर उसके बाद हम लोग मिलेंगे घर जाते हुए ऑटो पे। ये वाले व्हाइट वाले फ्लावर्स ही बहुत सुंदर है यहाँ पे। तो ये सोसाइटी से सोसाइटी तक की जो बीच वाली रोड थी ये भी पूरी बन गई है। मुझे तो अभी घर जाते हुए पता चल रहा है। ये है कि अब ये रोड अच्छा है, अगर आप अपनी साइकिल से अपनी स्कूटी से आराम से आ सकते हो और जा सकते हो। तो फ्लावर्स सारे, ये गेंदे वाले फ्लावर्स कितने आ गए ना, हो गए सब, अच्छे लग रहे हैं, सुंदर लग रहा है, देखने में भी अच्छा लगता है देखने वाले को। आ गई लिफ्ट, बच्चे झूल रहे हैं। इसमें चल गई है, बाल सारे खराब हो गए। ऑटो की हवा में ना बाल खराब ही हो जाते हैं सारे। गुड नून एवरीवन। टाइम हो गया है ठीक 1:50 और मैं अभी घर बस पहुंची ही हूँ। और अब मैं देखती हूँ कि मुझे क्या बनाना है। वैसे बोला तो है बच्चों ने दाल चावल के लिए, तो मैं दाल चावल ही बना लेती हूँ। चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में दाल चावल के साथ। चाय तो मैं मामा जी के घर से पीकर आई हूँ।
तो जी गुड इवनिंग, गुड इवनिंग नहीं, ये तो हो गया गुड नाइट का टाइम। टाइम हो गया रात के 9:30। तो आज मैं गई थी मामी जी के घर उनको करवा चौथ का देने के लिए, और शाम को भाई भाभी आए थे दिवाली का देने के लिए। और भाभी मुझे ही करवा चौथ का देती है क्योंकि मम्मी है नहीं, तो वो मेरे को दे देती है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ उन लोगों ने मुझे क्या दिया है। तो मामी जी ने मुझे एक गरम सूट दिया है। ये देखो, ये है इसका पूरा वर्क इसमें हुआ है। ये इसका गला है, और जो पजामा है या सलवार जो है इसकी प्लेन ही है। और बस अब मैं देखती हूँ कब चलते हैं हम लोग टेलर के पास। और ये है इसके साथ ही बिंदी का पत्ता, साथ ही साथ पैक में रख भी देते हैं ना वापस। भाभी ने जो साड़ी दी है वो इस बार फिर नली की ही दी है। उनको एक्चुअली नली ही पसंद है ज्यादातर, और उनकी चॉइस बहुत अच्छी है। मतलब मुझे तो जब भी वो कपड़े देती है ना, ज्यादातर आप देखना, मैं जब भी कोई साड़ी पहनती हूँ हमेशा बोलती हूँ कि मेरी भाभी ने दी है। तो उनकी चॉइस बहुत अच्छी है। तो ये देखो, ये है मेरा पूरा करवा चौथ का सामान। साड़ी है, ये बैंगल्स हैं, ये एक और बैंगल्स हैं, हैंकी है, बिंदी का पत्ता है, और ये ब्लू हेवन का सिंदूर है, प्लस एक ये मैट लिपस्टिक है। उनको पता है कि मुझे मैट लिपस्टिक पसंद है। जो ग्लॉसी होती है ना वो स्प्रेड हो जाती है जल्दी, तो मैट वाली एक्चुअली टिकी रहती है। और ये देखो, अब आप इस लिपस्टिक का कलर ये लिपस्टिक का कलर, और इसी कलर की उन्होंने साड़ी दी है। अभी दिखाती हूँ आपको। ये देखो, ये है मेरी साड़ी। इसका कलर मुझे बहुत पसंद आया है। और ये आप इसको ऐसे पूरा खोल लो, और ये है पूरी साड़ी। ये इसका पूरा काम है इसमें। और इसका जो और ये इसका ब्लाउज है, ये इसका ब्लाउज है, और ये इसका पल्ला है। पल्ला भी बहुत सुंदर है। चलिए रेडी करके आई थिंक मैं इसको दिवाली में पहन लूं। तो इन्हीं तोहफों के साथ आज का व्लॉग हम करते हैं एंड, और आपसे मिलते हैं कल एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए पेड़ अवश्य लगाइए, बड़ों का सम्मान कीजिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। गुड नाइट, स्वीट ड्रीम्स।